हेलो गाइस, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। थैंक यू आप सभी का मेरा ब्लॉग देखने के लिए। आप सब कैसे हो? आशा है स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपने अपने काम में व्यस्त होंगे। मैं भी स्वस्थ हूँ, मस्त हूँ और अपनी लाइफ में व्यस्त हूँ और आपके लिए न्यू ब्लॉग बनाने में भी व्यस्त हूँ। दोस्तों, मैं आपसे ना कुछ कहना चाहती हूँ कि आपने जो मेरी लाइक्स और कमेंट किया ना मेरी वीडियो पे कि नहीं मैं बहुत अच्छा कर रही हूँ, मैं बहुत आगे तक जाऊँगी, ऐसा वैसे, तो मुझे वो देख कर ना अच्छा लगा। इसलिए ना मैंने आज कल आपसे बोला था कि अगर आप लोग मुझे कमेंट करोगे, कुछ बोलोगे कि हाँ मैंने अच्छा किया, और तो मैं आपको एक न्यू शायरी लेके आऊँगी आप लोगों के लिए, छोटी सी। आप मुझे बताना कि आपको अच्छी लगे या ना लगे। तो उसी दौरान मैं आपके लिए एक शायरी लेके आई हूँ। पर लेकिन सुनने से पहले मेरी बात ज़रूर सुनिएगा आप लोग कि लाइक कमेंट मुझे चाहिए, जैसे आप लोगों ने मुझे कल किया था कि नहीं मेरा वीडियो अच्छा बना है और मस्त बना है, जो भी आपने कमेंट किया था। ऐसे ही प्यारे प्यारे मुझे कमेंट चाहिए जो आप मुझे करोगे, और नहीं भी करोगे तो प्लीज़ कर देना। आपका मन ना होना तब भी मुझे कमेंट कर देना, ताकि कल और आपके लिए अच्छी सी शायरी लेके आऊँ, प्यारी प्यारी। अगर आप पसंद करोगे तो फिर कल और न्यू शायरी लेके आऊँगी। सो मैं आज आपको वो शायरी सुनाने जा रही हूँ, ठीक है? सुनाऊँ? तैयार हो सुनने के लिए कि नहीं हो? बता दीजिए आप लोग। अगर आपको मेरी शायरी सुननी है तो उसमें भी पहले अगर ही आएगा, इतना वो मत कीजिए कि उसमें कुछ मगर वगैरह आएगा पहले, और वो आवाज़ से ही रिलेटिव है, ठीक है? तो मैं मेरी शायरी सुनाने जा रही हूँ दोस्तों, प्लीज़ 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 कमेंट कीजिएगा, ठीक है? अगर आपको मेरी आवाज़ आपके दिल तक पहुँचे, अगर मेरी आवाज़ आपके दिल तक पहुँचे तो इस सफ़र में मेरा साथ ज़रूर दीजिएगा। अगर मेरी आवाज़ आपके दिल तक पहुँचे तो इस सफ़र में मेरा साथ ज़रूर दीजिएगा, क्योंकि हर छोटे सफ़र की शुरुआत एक छोटे से भरोसे से होती है। राधे राधे, जय श्री कृष्णा। थैंक यू। तो यही थी मेरी शायरी, जो मैंने खुद ने ऐसे ही बना दी कि नहीं वो शायरी भी होगी और मेरी आवाज़ आपके दिल तक पहुँचेगी। तो बताइएगा मेरी आवाज़ आपके दिल तक पहुँची या नहीं पहुँची, और मेरे इस छोटे से मतलब बड़े सफ़र में आप छोटा सा साथ दोगे या नहीं दोगे, प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। राधे राधे, जय श्री कृष्णा। लाइक भी करिएगा, ठीक है? और मेरी वीडियो को वॉच भी करिएगा। आपको पता है मैं इतना टाइम पास क्यों कर रही हूँ? क्यों कर रही हूँ शायरी सुनाने के बाद भी? ताकि ना मेरा वीडियो थोड़ा सा लॉन्ग हो जाए, थोड़ा सा बड़ा हो जाए। मेरी बकबक आपको भले ही बकवास लगे, पर मुझे तो करना ही है। राधे राधे, जय श्री कृष्णा। ओके, गुड बाय, गुड बाय। इस समय बस इतना ही ब्लॉग बनेगा आज। कल फिर लेके आऊँगी आपके लिए न्यू ब्लॉग, आप कमेंट करोगे तो। ओके, थैंक यू। राधे राधे, जय श्री कृष्णा।